हेलो गाइस। हमारे इधर कल रात में बहुत तेज़ बारिश हुआ था और बहुत तेज़ हवा चली थी। अब हवा तेज़ चलने से लाइट भी कट गई पूरी इधर की। और रात में जब बारिश हुआ तो बीच में 12-1 बजे तक इतना तेज़ पत्थर गिर रहा था। जब सुबह चेक करना है पत्थर को देखने के लिए तो एक भी पत्थर नहीं था, सारा पत्थर पिघल चुका था। और जब वीडियो बनाने के लिए छत पे आए हैं तो मौसम एकदम बढ़िया था, एकदम बढ़िया था। और जब कैमरा निकाल के हम लोग वीडियो रिकॉर्ड किए, अचानक से इतना धूप निकल गया, इतना धूप निकला है भाई, वीडियो क्या बनाऊँ, इधर से भागने का मन कर रहा है। वैसे आप लोग की जब बारिश हुआ कि नहीं रात में, कमेंट में बताओ। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।